एक दिन एक छोटी सी चिड़िया को बहुत प्यास लगी। वो नदी के किनारे पानी पीने गई। पानी पीते पीते उसका पैर फिसल गया और वह तेज बहते पानी में बहने लगी। वो डूबने ही वाली थी। तभी पास के पेड़ पर बैठा एक कबूतर यह सब देख रहा था। कबूतर को चिड़िया पर दया आ गई। उसने जल्दी से पेड़ से एक पत्ता तोड़ा और नदी में गिरा दिया। चिड़िया उस पत्ते पर बैठ गई और धीरे धीरे किनारे तक पहुंच गई। उसकी जान बच गई।